स्वागत है हमारे चैनल कॉमर्स ज्ञानी पे। आज की क्लास में हम लोग देखने वाले हैं कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन ये चैप्टर का लास्ट टॉपिक है और ये इसी टॉपिक को कंप्लीट करके हम लोग का ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। टॉपिक देखते हैं कोऑर्डिनेशन क्या है। कोऑर्डिनेशन का मतलब ये होता है सब लोग मिल के कोई भी काम करें, उसी को हम लोग कोऑर्डिनेशन कहते हैं। कैसे? कोई भी फर्म में फॉर एग्जांपल लेते हैं 4 लोग हैं और वो लोग एक मिलजुल के काम नहीं कर रहे हैं तो उसको कोऑर्डिनेशन नहीं कहा जाता है। जब वो चारों लोग मिलजुल के काम करें और ऑर्गेनाइजेशन का गोल एकम्प्लिश्ड हो, उसको हम लोग कोऑर्डिनेशन कहते हैं। कैसे? सिंक्रोनाइजेशन ऑफ अ एफर्ट फ्रॉम द स्टैंड of a point of time and the sequence of execute. The coordination is the base or a primary function of management. Coordination सबसे important and primary function of management होता है। कोई भी मैनेजमेंट बिना कोऑर्डिनेशन के नहीं चल सकता है। कैसे? टॉप लेवल और लोअर लेवल में कोऑर्डिनेशन नहीं रहेगा तो काम कोई भी ऑर्गेनाइजेशनल गोल कैसे अचीव होगा। इसीलिए मिडिल लेवल बनाया जाता है। टॉप लेवल से जो रूल्स एंड रेगुलेशन आता है वो मिडिल लेवल प्रॉपरली लोअर लेवल को समझाता है, तभी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन मिलके ऑर्गेनाइजेशनल गोल अचीव कर पाते हैं। कोऑर्डिनेशन टॉप लेवल को भी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, मिडिल लेवल को भी ज़रूरत है और लोअर लेवल को भी ज़रूरत है। इसी को कोऑर्डिनेशन कहते हैं हम लोग। अब हम लोग देखते हैं एसेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन क्या क्या होते हैं। कैसे? पहला एसेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन एंड द कोऑर्डिनेशन इज नीडेड टू परफॉर्म ऑल द फंक्शन ऑफ अ मैनेजमेंट। कोऑर्डिनेशन सारा फंक्शन मैनेजमेंट का परफॉर्म करते हैं। कैसे? आप प्लानिंग किए, फॉर एग्जांपल हम लोग ये बहुत बड़ा फर्म बनाएंगे और डिपार्टमेंट कोई और चीज़ का फॉर्म कर दिया तो आपका कोऑर्डिनेशन अच्छा नहीं है तो आप कभी भी ऑर्गेनाइजेशनल गोल अचीव नहीं कर पाइएगा। जब तभी कोई फर्म अपना ऑर्गेनाइजेशनल गोल अचीव कर पाता है जब उसका कोऑर्डिनेशन अच्छा होता है। इसका मतलब यही है। द कोऑर्डिनेशन इज रिक्वायर्ड एट द ऑल द लेवल ऑफ मैनेजमेंट। कोऑर्डिनेशन का सब जगह रिक्वायरमेंट है। कैसे? टॉप लेवल पर भी रिक्वायरमेंट है, मिडिल लेवल पर भी रिक्वायरमेंट है और लोअर लेवल पर भी रिक्वायरमेंट है कोऑर्डिनेशन का। और कोई भी डिपार्टमेंट में आप जाओ वहाँ कोऑर्डिनेशन का मोस्ट इंपॉर्टेंट डिमांड है। कोऑर्डिनेशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आज सक्सेसफुल हुआ है और कुछ भी बना है वहाँ कोऑर्डिनेशन का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। इसी को कहते हैं द एसेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। अब हम लोग देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कोऑर्डिनेशन क्या क्या होते हैं। पहले कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कोऑर्डिनेशन है इंटीग्रेटेड द ग्रुप एफर्ट्स। इंटीग्रेटेड ग्रुप एफर्ट्स का मतलब ये होता है कैसे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में चारों डिपार्टमेंट में यूनिटी ना हो। कैसे? प्रोडक्शन मैनेजर, फाइनेंस मैनेजर और आपका सेल्स मैनेजर में यूनाइट ना हो, लोग ऑर्गेनाइजेशनल का गोल छोड़ के और ऑर्गेनाइजेशन का काम कर रहा हो, उसको ही मैनेजर उन लोग का सारा प्रॉब्लम को साइड रख के उन लोग को यूनाइट करे और ऑर्गेनाइजेशनल का गोल अचीव करे। उसी को हम लोग इंटीग्रेटेड ग्रुप एफर्ट कहते हैं। कैसे? द कोऑर्डिनेशन यूनिफाइज द अनरिलेटेड एंड डाइवर्स द इंटरेस्ट इनटू द पर्पसफुल वर्क एक्टिविटी इज नोन एज इंटीग्रेटेड ग्रुप एफर्ट। जो मैंने समझाया वही लिखा हुआ है। ऐसे आप इंश्योर यूनिटी ऑफ कमांड क्या होता है? यूनिटी ऑफ कमांड हम लोग उसे कहते हैं हम लोग को एक टाइम पे एक बॉस से ही कमांड मिल रहा हो, उसी को हम लोग यूनिटी ऑफ कमांड कहते हैं और उसी काम को फोकस करते हैं ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव करने में। इसी को हम लोग इंश्योर ऑफ यूनिटी ऑफ कमांड कहते हैं। इट एक्ट ऑफ बाइंडिंग द फोर्स बिटवीन द डिपार्टमेंट एंड इंश्योर दैट ऑल द एक्शन इज एम टू अचीविंग द गोल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज नोन एज यूनिटी ऑफ कमांड और इंश्योर ऑफ कमांड। अब है दूसरा कंटिन्यूअस प्रोसेस क्या है। कंटिन्यूअस प्रोसेस हम लोग उसे कहते हैं जब तक मैनेजमेंट है तब तक कोऑर्डिनेशन का जरूरत पड़ते रहेगा। ये लाइफ गोइंग ऑन प्रोसेस है। इट्स बिगिंस एट द प्लानिंग स्टेज एंड कंटिन्यूअस टिल कंट्रोलिंग। प्लानिंग स्टेज से ये बिगिन होता है और कंट्रोलिंग तक ये चलता है। वहाँ तक हम लोग कोऑर्डिनेशन चलता है। और पर्पस से कोई भी डिपार्टमेंट हो सब जगह हम लोगों को कोऑर्डिनेशन का ज़रूरत होता है। या हॉस्पिटल्स हो या कोई भी बिजनेस हो या कुछ भी हो, हम लोग को सब जगह कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत होती है। इसीलिए इसको हम लोग ऑल परवेसिव कहते हैं। Coordination is required at all the levels of management due to the interdependence of the activities and the various department. या टॉप लेवल पे हो जाए या मिडिल लेवल पे हो जाए या लोअर लेवल पे हो जाए, ये सारे लेवल पे कोऑर्डिनेशन का हम लोग को ज़रूरत रहता है। इसीलिए इसको परवेसिव हम लोग कहते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कोऑर्डिनेशन का लास्ट 2 पॉइंट्स देख लेते हैं क्या क्या है। जैसे डेलिब्रेट फंक्शन हम लोग उसे कहते हैं कैसे कोई भी मैनेजर को कोऑर्डिनेट करके अपना ऑर्गेनाइजेशनल गोल को एकम्प्लिश्ड करना रहता है, उसी को डेलिब्रेट फंक्शन कहते हैं। कैसे? काम हुआ ठीक है, नहीं तो नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा नहीं। आपको काम आप लिए हो तो आपको कंप्लीट करके देना पड़ेगा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में।
A manager has to coordinate the efforts of the different people in a consequence and a deliberate manner. इसी को कहते हैं हम लोग deliberate function. अब रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैनेजर क्या होता है? कोई भी काम कर कुछ भी काम हो रहा है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें मैनेजर का ही रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है उस काम को एकम्प्लिश करवाना. इसी को कहते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैनेजर. कोऑर्डिनेशन इज द फंक्शन of every manner is the organization is known as responsibility of manager. देखते हैं importance of coordination क्या क्या होता है. पहला पॉइंट है size of the organization. साइज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन का मतलब जितना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन होगा उतना कोऑर्डिनेशन का ज़रूरत पड़ेगा. कैसे दो ही लोग ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं वहाँ कोऑर्डिनेशन कम लगेगा, और जितना जहाँ 100 लोग काम करते हैं वहाँ कोऑर्डिनेशन ज़्यादा लगेगा. कैसे? The needs of the coordination increase in the size of the organization because in large organization there are the more number of person working. Each individual has own needs and objective. So you कहते हैं size of organization. दूसरा पॉइंट है functional differentiation. Functional differentiation हम लोग उसे कहते हैं कैसे? The functions of the organization are divided into a different department and the sections and the division. And each department work individually by giving the importance of an organ. कोई भी डिपार्टमेंट में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारा डिपार्टमेंट बना हुआ रहता है. कैसे? फाइनेंस डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट. और वो डिपार्टमेंट इंडिविजुअली वर्क करते हैं ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में. इसी को कहते हैं फंक्शनल डिफरेंशिएशन. कभी कभी बहुत सारे कैसे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन के डिपार्टमेंट में दोनों डिपार्टमेंट डिफ्रेंशिएट आ जाता है क्योंकि उन लोगों में यूनिटी नहीं होता है. वहीं कोऑर्डिनेशन का ज़रूरत पड़ता है और वो मैनेजर कोऑर्डिनेट करके उन लोगों का प्रॉब्लम रिजॉल्व करता है. इसी को कहते हैं फंक्शनल डिफरेंशिएशन. स्पेशलाइजेशन क्या होता है? स्पेशलाइजेशन हम लोग उस चीज़ को कहते हैं कैसे आज की डेट में कोई भी लोग स्पेशलिस्ट लोग के पास जाना चाहते हैं. कैसे? हमको ईएनटी का प्रॉब्लम है, हमको ईएनटी का सबसे स्पेशलिस्ट आदमी के पास जाना है, उसी को स्पेशलिस्ट कहते हैं. आपको अकाउंट्स पढ़ना है, अकाउंट्स का जो स्पेशलिस्ट टीचर है मैं उसी से पढ़ूंगा, उसको ही स्पेशलिस्ट कहते हैं. इसी को स्पेशलाइजेशन कहते हैं. Or in large model the organization there is a high degree of a specialization and the specialist expert feels that they are the only qualified people and they always has a right decision in the right direction. स्पेशलिस्ट लोग क्या होता है, बहुत बड़े ऑर्गेनाइजेशन में हर डिपार्टमेंट में लोग स्पेशलिस्ट होते हैं और वो लोग जो डिसीजन लेते हैं वो लोग एट राइट डायरेक्शन उन लोग लगता है ये सही डिसीजन है. इसी को कहते हैं स्पेशलाइजेशन. चीज़ देखते हैं फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट क्या क्या होते हैं. प्लानिंग क्या होता है? प्लानिंग ये होता है, प्लानिंग इज डिसाइडिंग इन एडवांस व्हाट टू बी डन, हाउ टू बी डन, बाय हुम इज टू बी डन एंड थर्स द प्लानिंग इज अ प्रीडिटरमाइंड कोर्स ऑफ एन एक्शन. मतलब कोई भी चीज़ को हम लोग एडवांस में प्लान कर लेना, इसको ऐसे करेंगे, कौन करेगा, वो सारा कुछ प्लान कर लेना, उसी को प्लानिंग हम लोग कहते हैं. प्लानिंग के बाद दूसरा पॉइंट है ऑर्गेनाइजिंग. ऑर्गेनाइजिंग हम लोग उसे कहते हैं जो प्लान को ट्रांसलेट करे एक्शन में, ये डिपार्टमेंट ये काम करेगा, उसको ही हम लोग ऑर्गेनाइजिंग कहते हैं. ऑर्गेनाइजिंग ट्रांसलेट टू प्लान इनटू एक्शन बाय डिसाइडिंग हु विल परफॉर्म द पर्टिकुलर टास्क एंड हाउ एंड वेयर इट टू बी परफॉर्म, कहाँ ये परफॉर्म होगा, इसी को हम लोग ऑर्गेनाइजिंग कहते हैं. स्टाफिंग हम लोग उस चीज़ को कहते हैं जो पर्टिकुलर काम को राइट पर्सन एट अ राइट टाइम, जो काम बहुत अच्छे से कर सके उसी आदमी को वो काम देता है, उसी को स्टाफिंग कहते हैं हम लोग. स्टाफिंग एम्स टू फाइंडिंग द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब एट अ राइट टाइम इज नोन एज स्टाफिंग. डायरेक्टिंग का मतलब ये होता है एम्प्लॉय को लीड करना, मोटिवेट करना, इन्फ्लुएंस करना, बहुत अच्छे से काम करे और वो ऑर्गेनाइजेशनल गोल को एकम्प्लिश कर पाए, इसी को डायरेक्टिंग कहते हैं. डायरेक्टिंग इन्वॉल्व्स लीडिंग द इन्फ्लुएंसिंग एंड मोटिवेटिंग द एम्प्लॉयज टू परफॉर्म द टास्क एंड असाइन टू देम. जो काम उन लोगों को दिया गया है उसको बहुत अच्छे तरीके से करें, उसी को हम लोग डायरेक्टिंग कहते हैं. कंट्रोलिंग क्या कहते हैं? कंट्रोलिंग किसे कहते हैं? कंट्रोलिंग हम लोग उस चीज़ को कहते हैं जो मॉनिटर करे काम सही तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसी को कंट्रोलिंग कहते हैं. कंट्रोलिंग इज द मैनेजमेंट ऑफ द फंक्शन ऑफ मॉनिटरिंग द ऑर्गेनाइजेशन टू परफॉर्म टूवर्ड्स द ऑर्गेनाइजेशनल गोल और नॉट इज नोन एज कंट्रोलिंग. और आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है. इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करिएगा और शेयर करिएगा. चलिए कल के वीडियो में फिर से मिलते हैं.